विंटर्स में सर्दी जुकाम का होना आम बात है, लेकिन इसके लिए बार बार एंटीबायोटिक खाना कोई सॉल्यूशन नहीं है। ये 3 बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आप कम से कम बीमार पड़ेंगे। इससे पहला, अपने हैंड्स को रेगुलरली क्लीन करें और सैनिटाइज करें। दूसरा, पब्लिक प्लेसेस में बार बार अपने फेस और माउथ को बिल्कुल भी टच ना करें, क्योंकि पब्लिक प्लेसेस कंटेमिनेटेड होती हैं। अगर आप बार बार अपनी फिंगर्स को फेस पे टच करेंगे, सर्दी जुकाम के वायरस फैलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और तीसरा, विटामिन सी रिच फूड को अपनी डाइट में डेली ऐड करें। ये आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेंगे। विटामिन सी रिच फूड जो आपको इस विंटर अपने डाइट में लेने हैं, मैंने कैप्शन में मेंशन किए हैं। गोरी।